जय श्री श्याम साथियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इंग्लिश विद शिवम वर्मा में। अब साउंड के बेस पे कैसे पोजीशन दिखाएंगे वो करेंगे अब हम। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। नोट करते जाइए साथ में, क्योंकि बाद में आपको फिर से बैठना पड़ेगा, क्या फ़ायदा। तो ये हैं साउंड के बेस पे कैसे पोजीशन दिखाते हैं साउंड के बेस पर। जैसे नाउन दिया है, अब नाउन क्या है, या तो सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा। ठीक है, या तो सिंगुलर होगा एसजी होगा या प्लूरल होगा। ठीक है, अब क्या होगा, मान लीजिए नाउन के साथ में अगर एस वाला साउंड दिया है, एस वाला साउंड अगर नहीं दिया है, नहीं दिया है, ठीक है, तो हम एपोस्ट्रोफी एस का यूज़ करेंगे पोजेशन के लिए। पोजेसिव यहाँ पे नाउन आ जाएगा, ठीक है ना, तब तो यूज़ करेंगे एपोस्ट्रोफी एस का। जब साउंड ना दिया हो तो ये है आपकी पहली कंडीशन। ठीक है, और दूसरी क्या है, अब जैसे मान लीजिए नाउन दिया हुआ है, ठीक है, सिंगुलर या प्लूरल होगा, या तो सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा, इनमें से एक ही हो सकता है। ठीक है ना, अब उसके साथ ही एस साउंड दी हो, अभी हम एग्जाम्पल करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा ये साउंड का क्या चक्कर है। ठीक है, इसे हिसिंग साउंड बोलते हैं, एस साउंड को। इसको लिख लीजिए, क्या बोलेंगे इसको, हिसिंग साउंड। क्या बोलेंगे इसको, हिसिंग साउंड। इसमें लिख देते हैं, जैसे साउंड ऑफ, किसकी साउंड आ रही है, जैसे एस एच है, एस एस है, ठीक है, सी ई है, और क्या है, और एस है। ये वाली साउंड होंगी मेनली, ज़्यादातर जो साउंड होंगी वो ये वाली होंगी। ठीक है, तो इसमें क्या करेंगे, अब इसमें क्या होगा, हम लगाते थे कॉमा, ये एपोस्ट्रोफी, ठीक है, और पोजीशन दिखा देते थे, यही करते थे। लेकिन जब हिसिंग साउंड दे रखी होगी, जब हिसिंग साउंड दे रखी होगी उस केस में ये जो कॉमा वाला एस है ये यूज़ नहीं होगा। इसकी जगह क्या यूज़ करेंगे, इसकी जगह ओनली यूज़, तो यहाँ लिख लें, इसकी जगह ओनली यूज़, क्या लिखेंगे, कॉमा। ठीक है, ओनली यूज़ कॉमा एज एपोस्ट्रोफी। ठीक है, आई होप क्लियर हो जाएगा। अब देख लेते हैं एक बार एग्जाम्पल और देख लेते हैं तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अभी तो कुछ समझ में ही नहीं आया होगा कि हुआ क्या है। जैसे करंस ऑफिस, पहला एग्जाम्पल है। दूसरा है आपका चिल्ड्रंस पार्क, और तीसरा है आपका मेंस वियर। ठीक है, और देख लेते हैं, जैसे पारस कार, ये आपका फोर्थ है। फिफ्थ क्या हो जाएगा, हरीश बैग। छठवां क्या हो जाएगा, स्टूडेंट्स यूनियन। तो हमने क्या बोला था, जब नाउन जो है सिंगुलर या प्लूरल हो, देखिए यहाँ पे सिंगुलर है, इसके साथ कोई एस नहीं है, तो क्या यूज़ करेंगे, ये वाला पोजीशन। तो ये इससे पोजीशन दिखा रहा है तो ये वाला हो जाएगा फर्स्ट सही। समझ में आ गया। दूसरे में भी सेम है, यहाँ प्लूरल नाउन है, ये प्लूरल नाउन है आपका, यहाँ पे था सिंगुलर नाउन। ठीक है, और यहाँ है आपका क्या, प्लूरल नाउन। तो हमने बोला था प्लूरल नाउन हो और साउंड नहीं हो, साउंड नहीं है यहाँ पे कोई इसके साथ, तो जब साउंड नहीं है तो ये जो है सही हो जाएगा। ठीक है, पोजीशन किससे दिखाएंगे, एपोस्ट्रोफी एस से। ऐसे ही यहाँ पे मेन प्लूरल है, यहाँ पे एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, बिल्कुल करेक्ट है। अब आते हैं इसमें, जैसे यहाँ दिया है पारस, पारस एक सिंगुलर प्रॉपर नाउन है ये। ठीक है ना, पारस एक ही बंदा है तो प्रॉपर नाउन है, स्पेसिफिक है।
अब प्रॉपर नाउन हमने बोला था सिंगुलर हो या प्लूरल हो, अगर उसके साथ में एस की साउंड है पीछे तो पारस के साथ में देखिए ये है एस, इसको बोलते हैं अपन साउंड, साउंड ऑफ एस। ठीक है, तो इसके साथ में इसको यूज़ ना करेंगे, इसके साथ में एपॉस्ट्रोफी एस नहीं लगाएंगे, इसके साथ में आएगा आपका कॉमा केवल, उससे पोजीशन दिखाएंगे तो ये हो जाएगा आपका पारस कॉमा बैग, पारस बैग, पारस बैग। ठीक है, सॉरी कार लिखा हुआ है, मैं बैग समझ रहा था इसे, पारस कार। तो ये दिखा दिया हमने पोजीशन, किससे दिखा दिया, कॉमा से। ठीक है, ऐसे ही हरीश बैग, अब मैंने बोला था एस एच, ये भी हिसिंग साउंड है, इसके साथ में ये कहना गलत होगा, ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, हरीश कॉमा बैग, ये कैपिटल लेटर आएगा, प्रॉपर नाउन है इसलिए ये ध्यान रखें। ये पंक्चुएशन होता है तो उसमें यूज़ होता है, ये 10th वालों के लिए यूज़ हो जाएगा, 10th 12th वालों के लिए, उसमें पंक्चुएशन पूछता है। ठीक है ना, पंक्चुएशन मार्क, तो पंक्चुएशन करवाता है ना, उसमें ये होता है। अब जैसे स्टूडेंट्स यूनियन, तो इसमें भी हिसिंग साउंड है तो ये नहीं आएगा, इसमें क्या आएगा, केवल कॉमा आएगा। ठीक है, केवल कॉमा आएगा। आई होप समझ में आ गया होगा बिल्कुल बेटर तरीके से क्या हो रहा है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें या नोट कर लें, जैसे भी आपको सही लगे। मिटा रहा हूँ इसको, आगे चलते हैं अपन, और भी इंटरेस्टिंग चीज़ है अभी इसमें। अब क्या होता है, एक केस है आपका, वो लिख लें, डू नॉट, एक मिनट, जी लिखें, डू नॉट यूज़ एपॉस्ट्रोफी, ये कॉमा वाला एस या फिर ये कॉमा, दोनों का यूज़ नहीं करना है। किसके साथ नहीं करना है, विथ पॉजेसिव प्रोनाउन। ये हमेशा इसमें एग्ज़ाम में इस बारे में देता है हमेशा। ठीक है ना, प्रोनाउंस, पॉजेसिव प्रोनाउंस। अब पॉजेसिव प्रोनाउंस कौन से होंगे, तो जब मैं प्रोनाउन कराऊंगा तो उसमें तो बताऊंगा ही, यहाँ पे मैं केवल पॉजेसिव प्रोनाउन बता देता हूँ कौन से होंगे, तो उससे क्या आपको ध्यान रहेगा। ठीक है ना, तो ये लिख लें, यहाँ पे पॉजेसिव प्रोनाउन हो जाएंगे आपके, पॉजेसिव प्रोनाउन, जैसे माइन, आवर्स। ठीक है, और क्या हो जाएगा, योर्स, दियर। ठीक है ना, हिज, ही के लिए हिज, और आपका हर के लिए हर्स यूज़ होता है पॉजेसिव प्रोनाउन। ठीक है ना, हर्स यूज़ करते हैं पॉजेसिव प्रोनाउन। ठीक है, और इट का पॉजेसिव प्रोनाउन इट से ही दिखाते हैं। ठीक है, तो इसके साथ में ना तो एपॉस्ट्रोफी एस का यूज़ होगा, ना ही कॉमे का यूज़ होगा। अब जैसे एक एग्जांपल लिख लें, यहाँ लिखा हुआ है योर्स फ्रेंडली। ठीक है, योर्स फ्रेंडली। ठीक, उसके बाद लिखा हुआ है यूज़ फ्रेंडली हो गया, ये हो गया। ठीक है,
अब देखिए यहाँ क्या हो रहा है, हमने बोला पजेसिव प्रोनाउन। पजेसिव प्रोनाउन क्या होता है, योर्स। तो इसके साथ में ना तो कॉमा दिखाना है क्योंकि ये अपने आप में ही पजेसिव वर्ड है, तो किस लिए कॉमा लगाना और किस लिए अपॉस्ट्रोफी एस का यूज़ करना। तो ये कहना यहाँ पे गलत होगा क्योंकि ये तो कोई वर्ड ही नहीं हुआ। ये भी गलत होगा, कॉमा लगेगा नहीं, और ये भी गलत होगा। इसका सही क्या होगा, योर्स फ्रेंडली डायरेक्ट, ठीक है, इसका सही हो जाएगा ये वाला। और क्या कर सकते हैं, जैसे आवर्स गार्डन, ये लिख सकते हैं, ये भी सही होगा, ये सही होगा, ये गलत, ये गलत, ये गलत, ठीक है। नोट कर लें इसको। एक इट वाला और करा देता हूँ मैं, उसके बाद अपन करेंगे नेक्स्ट क्लास में सीक्वेंशियल पोजीशन क्या होता है। जैसे एक साथ 2-3 नाउन दे रखे हों, उनका एक पे पोजीशन दिखा रहे हैं, एक नाउन पे, ठीक है ना। जैसे राहुल्स एंड हरीश फादर, या राहुल्स एंड मोहन्स फादर, है ना। एक फादर हैं कि दो, वो कैसे बताते हैं, उसमें कैसे पोजीशन दिखेंगे, तो उस सेंटेंस से कैसे पता चलेगा कि पोजीशन एक का दिखा रहे हैं तो एक की बात हो रही है, दो का दिखा रहे हैं तो दो की बात हो रही है, दोनों का अगर दिखा रहे हैं, ठीक है ना। उसमें वर्ब भी अलग यूज़ होती है, ठीक है। तो इसको मिटा रहा हूँ मैं, नोट कर लें आप, ठीक है। फिर क्लास को वाइंड करते हैं, अपना वाइंड अप करते हैं। तो अब लिखें अपना नेक्स्ट इट। तो देखिए क्या होता है, जो इट वर्ड है, इट के साथ में केवल एस दिया हो तो ये होता है यूज़ किस लिए, ये होता है पोजेशन के लिए यूज़, ठीक है ना। और इट के साथ में कहीं कहीं देखा होगा ऐसे कॉमा लगा के दे रखा होता है ना। तो ये होता है, इसका मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन होता है इसका मतलब, ठीक है। इसका क्या काम है, इसका काम है सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब को मिलाना, ठीक है। सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब को मिलाने का काम करता है ये। इसको ही बोल सकते हैं हम एक्सपेंशन, एक्सेप्शन कह रहा हूँ मैं, एक्सपेंशन बोल देंगे इसको, ठीक है, एक्सपेंड करना। तो इसको, इसमें क्या क्या आ जाएगा, तो हेल्पिंग वर्ब कौन सी, इस का मतलब, जो एस का मतलब है, क्या क्या हो सकता है। पहला हो सकता है आपका इट इज़, ठीक है। दूसरा हो सकता है आपका इट वॉज, और तीसरा क्या हो सकता है, तीसरा हो सकता है आपका इट हैज़, ठीक है। तो फटाफट से क्वेश्चन लिख लेते हैं। पहला क्वेश्चन लिखें, द बुक इज फेमस फॉर थीम, my duty to teach you, she said that it is her fault the bank maintains what, रूल्स। तो एक बार देख लें, कोशिश करें करने की इनको। इसमें सिंपल होता है, बस ये चेक करना होता है क्या मीनिंग क्या निकल रहा है। मीनिंग से करेंगे तो आप हो जाएगा। जैसे अब यहाँ दे रखा है द बुक इज़ फेमस फॉर, फेमस किसके लिए, अपनी थीम के लिए। तो पोजीशन दिखाना है अपनी थीम के लिए, तो यहाँ आ जाएगा
यहाँ क्या आएगा, अपनी थीम के लिए फेमस है तो इट्स यूज़ हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे माई ड्यूटी टू टीच यू, ये किसकी ड्यूटी है, मेरी ड्यूटी है तुम्हें पढ़ाना, यह मेरी ड्यूटी है तुम्हें पढ़ाना, तो क्या आएगा, इट इज़ माई ड्यूटी, तो इट इज़ आएगा ना, तो इट इज़ कर लो या इसको कर दो इट्स, दोनों सही हो जाएंगे, ठीक है। शी सैड दैट इट इज़ हर फॉल्ट या इट्स हर फॉल्ट, तो सिंपल है, इट्स हर कैसे हो जाएगा, जब यहाँ पे खुद ही पॉजेसिव लगा हुआ है, ठीक है, तो ये कैसे हो जाएगा, तो यहाँ पे आएगा क्या, इट इज़, ठीक है, या इट वॉज हर फॉल्ट, ठीक है, इसका मतलब हो जाएगा इट वॉज, इट इज़ नहीं होगा क्या आगे, क्योंकि आगे क्या है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, इट वॉज, ओके, इसका मतलब क्या है, इट इज़, ठीक है। अब देखिए यहाँ लिखा है द बैंक मेंटेन्स रूल्स, क्या रूल्स, क्या मेंटेन करेगा बैंक, अपने रूल्स, तो अपने के लिए पोजेशन दिखाना पड़ेगा, तो सिंपल है, इट्स आएगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा जो आज मैंने कराया है। नेक्स्ट वीडियो में हम दिखाएंगे सीक्वेंशियल पोजीशन कैसे होता है, जब ज़्यादा नाउन दे रखे हो, नाउन 1, नाउन 2, नाउन 3 दे रखा हो, तो उस केस में कैसे होगा, कॉमन पोजीशन कैसे दिखाते हैं, यानी दो लोगों का पोजीशन एक पे कैसे दिखाना है, ठीक है, और स्प्लिट पोजीशन कैसे दिखाते हैं, ये सीखेंगे हम अगली क्लास में। इन्हीं 3 पर ही वीडियो लेके आऊँगा मैं, स्प्लिट, कॉमन और सीक्वेंशियल वाली पे, ठीक है। फिर उसके बाद अपनी आएगी अलग कंपाउंड नाउन की वीडियो, अनकाउंटेबल की, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम। फॉलो करें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को। आई होप वीडियो तो पसंद आई रही होगी, मेहनत पूरी चल रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।